प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ रही है। तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात से गुज़ारिश है कि स्टेशन प्लेटफॉर्म पर दाखिल होने से पहले प्लेटफॉर्म टिकट जरूर खरीदें। जब लोग बाहर निकलेंगे दाखिल थोड़ी होगी। आने वाली 42 डॉन कराकरम एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ रही है। लाहौर फैसलाबाद से आने वाली 42 प्लेटफॉर्म लेना चाहिए, फंस गया ना तो खड़े रहोगे।